प्रभु बहुत बड़ी किरपा हो। अज फिर 2 जुलाई 2020 बड़े शुक्रगुजार हाँ और अपने देश दुआ मांगते हाँ, देश के सारे रहन वाले वास्ते साड़ी प्रार्थना है। प्रभु साढ़े देश में सलामती रखे और जो भी कोरोना का बुरा असर है प्रभु उसे तो सानू सारा बचा के रखे प्रभु दया कर। साडा संदेश है पातरस कैद दे विच, पातरस कैद दे विच, पातरस खुदावंद यीशु मसीह का रसूल है और असी देखते हैं कि रसूलों के विचों पातरस नूं मतलब मच्छियां फड़न वालों के विचों पातरस नूं साडे खुदावंद यीशु मसीह ने वखरा किया सी और उसने उहदा नां लै के पातरस शमाउन याद रखो बार योना। मैं दो नाम क्यों लए ने, योना का पुत्र पहला शमाउन कमाउंदा सी और बाद में यीशु मसीह ने उहदा नाम पातरस रखा। मेरे अजीजो प्रभु तुहानू बहुत वड्डी बरकत दवे। यरूशलेम के अंदर बड़ा वड्डा सताव शुरू हो गया और ये सताए कौन जाते सन, ये मसीही लोग सताए जाते सन और मसीह लोगों के उत्ते अत्याचार हुंदा सी और लुक लुक के प्रार्थनावां करते सन, रात नू लुक लुक के घरां दे विच दुआवां मांगते सन क्योंकि वह प्रभु यीशु मसीह नू छड्ड नहीं सी सकदे, ना अपने प्रभु तो वखरा होना चाहते सी, ना उन्हां कोलो प्रार्थना भूल सकती सी, उन्हां नू रोंदे सी ते नाले प्रार्थना करदे सी। इन्हां विच ये नहीं कि कोई खास एक उम्र दे होण, ये सारी उम्रां दे सन, बजुर्ग सन, बजुर्ग भैणां सन, भाई सन और भैणां सन और याद रखो जवान बच्चे बच्चियां और छोटे बच्चे भी इन्हां संगतां दे अंदर जमा हुंदे सन। प्रभु तुहानू बहुत वड्डी बरकत दवे। जदों यकूब नूं कत्ल कर दिता गया और फिर रोमी गवर्नमेंट का हौसला बढ़ गया और उन्होंने पातरस नूं भी फड़ लिया और जदों पातरस फड़िया गया ते बड़ी चौकसी दे नाल उन्हूं तीसरी कोठड़ी विच कैदी बनाया गया और दो दो पैरां दे विच जदों आखरी कोठड़ी विच सीगा ते उह दो सिपाहियां दे विच काए सुत्ता पिया सी, हथ कड़ियां लगियां होईयां सन, पातरस रात सुत्ता होया सी और मैं तुहाडे सामने रसूलां दे करत 12 अध्याय नूं लै के आउंदा हां। पर लिखा है उस समय राजा हेरोदेस ने कलीसिया दे विच कई लोकां नूं दुख देण लई हाथ चुकिया अते उहनां ने यकूब दे भरा नूं तलवार नाल वढ सुट्टिया अते जां वेख्या भाई यहूदियां नूं ये काम चंगा लगा है
ਤਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਜੋ ਪਾਤਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਫੜ ਲਿਆ। ਇਹ ਪਤੀਰੀ ਰੋਟੀ ਦੇ ਚੌਲ ਦੇ ਦਿਨ ਸਨ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੜ ਕੇ ਕੈਦਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਚੌਂ ਚੌਂ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਦੇ ਚੌਂ ਪੈਰਿਆਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤਾ। ਭਾਈ ਉਹਦੀ ਚੌਕਸੀ ਕਰਨ ਅਤੇ ਦਾਇਆ ਕੀਤਾ ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਪਸਾਹ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕੱਢ ਲਿਆਏ। ਸੋ ਕੈਦ ਵਿੱਚ ਪਾਤਰਸ ਦੀ ਰਾਖੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਿਉਹਾਰ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਕੈਦ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਆਉਣ। ਬੜੀ ਤਗੜੀ ਰਾਖੀ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਮੂੰਹੋਂ ਦੋ ਦੋ ਪੈਰੇ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਦੋ ਦੋ ਆਦਮੀਆਂ ਦੇ ਪੈਰੇ, ਪਰ ਬਾਈਬਲ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਚਾਰ ਚਾਰ ਪੈਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੌਥੇ ਪੈਰੇ ਵਿੱਚ ਸੀ। ਪ੍ਰਭੂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਦੋ ਪਹਿਲੂ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਇੱਕ ਪਹਿਲੂ ਤੇ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਲੀਸਿਆ ਸਤਾਈ ਗਈ, ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਪਹਿਲੂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਤਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜਦ ਪਾਤਰਸ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਰੋਏ। ਉਹ ਯੂਨਾ ਦੇ ਭਰਾ ਯਾਕੂਬ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਭੁੱਲ ਸਕੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਹੁਣ ਪਾਤਰਸ ਉੱਤੇ ਵੀ ਹੱਥ ਪੈ ਗਿਆ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਪਾਤਰਸ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਰੋ ਰਹੇ ਸਨ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੋ ਰਹੇ ਸਨ? ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵਿੱਚ ਰੋ ਰਹੇ ਸਨ। ਕਿਹਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰੋ ਰਹੇ ਸਨ? ਬਾਈਬਲ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਮਾਰਕੁਸ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋ ਰਹੇ ਸਨ ਔਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਔਰ ਖੁਦਾ ਬੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਪ੍ਰਭੂ ਤੂੰ ਪਾਤਰਸ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਰੱਖਦਾ, ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾ ਸਕਦਾ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਮੰਗੋ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੁੱਝੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਸੀ, ਹਰ ਇੱਕ ਦਾ ਦਿਲ ਗਮ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਨੇ ਘੇਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਮਾਰਕੁਸ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ, ਲੋਕ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਮਾਰਕੁਸ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਲੀਸਿਆ ਦੇ ਲਈ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਸੋ ਕੈਦ ਵਿੱਚ ਪਾਤਰਸ ਦੀ ਰਾਖੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਕਲੀਸਿਆ ਉਹਦੇ ਲਈ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਅੱਗੇ ਮਨ ਲਾ ਕੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। ਜਾਂ ਹੈਰੋਦੀਸ ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲਿਆਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਸੀ, ਅਤੇ ਰਾਤ ਪਾਤਰਸ ਦੋ ਸੰਗਲਾਂ ਨਾਲ ਜਕੜਿਆ ਹੋਇਆ ਦੋ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਸੀ, ਔਰ ਪਹਿਰੇ ਵਾਲੇ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਦੇ ਫਾਟਕ ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਸਨ। ਤਾਂ ਵੇਖੋ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਇੱਕ ਦੂਤ ਆਣ ਕੇ ਖਲੋਤਾ, ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਇੱਕ ਦੂਤ ਆ ਖਲੋਤਾ। ਕਾਹਦੇ ਲਈ? ਭਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਦਾ ਉੱਤਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਕਿੰਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਦਾ? ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਸਦੀ ਦੀ ਕਲੀਸਿਆ ਸੀ ਯਰੂਸਲੇਮ ਵਿੱਚ ਔਰ ਮਾਰਕੁਸ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੀ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾਵਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਈਆਂ, ਔਰ ਉਪਰੋਂ ਇੱਕ ਦੂਤ ਆਇਆ ਹੈ।
कलीसिया की प्रार्थना स्वर्ग विच पहुंची है और स्वर्ग विचों एक दूत आके खलो गया। जब दूत खलो गया और वचन कहता है कि वेखो प्रभु का एक दूत आन खलोता अते उस कोठड़ी विच चानण चमकिया अते उसने पतरस की वखी ते हाथ मारिया अते उनू जगा के आख्या छेती उठ अते ओदे संगलों दे हत्थां तो डिग गए डिग पए और दूत ने उन्हों कहा कि लक बन अते अपनी जुत्ती पा ता ओ उन्हे इसे तरह कीता अते फिर उसने उन्हों आख्या अपनी चादर ओढ़ ते मेरे पिछे मगर मगर आ जा अते ओ निकल के उसके पिछे पिछे तुर पिया और ना जाता पाई ए जो दूत ओदे वलों हो रहा है सो सच है सगो ए समझा भी मैं कोई दर्शन वेख रहा हाँ। खुदा दे लोकां नूं दर्शन मिलते ने, दुनिया दे लोकां नूं सुपने आउंदे, खुदा दे लोकां नूं दर्शन मिलते ने, दुनिया दे लोकां नूं सुपने आउंदे। मेरे अजीजो ओ सोच रहा सी मैं कोई दर्शन वेख रहा, दर्शन ते सुपने विच थोड़ा फर्क हुंदा है, पर ए जेड़ा काम पतरस दे नाल हो रहा है ना ते ए सुपना है ना ए दर्शन है सगो ए सच्ची मिच्ची पतरस दा छुटकारा हो रहा है। कादे विच्चों हेरोदीस दी जेल दे विच्चों अगले दिन अगली सवेर उन्हों जेल चो बाहर कढ़ना सी और हो सकता उन्हों भी कत्ल उन्होंने करना सी मैं नहीं जानता, पर जेल विच उन्हों पतीरी रोटी दे दिना दे विच रख्या और क्या पतीरी रोटी दे पर्व दे मगरों उन्हों जेल विचों बाहर कढ़ांगे। पर प्रभु जानता है, प्रभु जानता है कि ओदे नाल की बीतनी सी और उसने पतरस नूं अजे जमीन दे उत्ते रखना सी, इस करके उसने दूत नूं कल्या और जदों दूत नूं कल्या ते दूत जेल दे अंदर चलेगा। डबल क्यों सुनाउंदा हां, तां जो तुहाडे हिरदिआं दे विच प्रभु दा वचन चला जाए और तुसीं भूल ना सको। मेरा जी जो प्रभु बहुत वड्डी बरकत दवे तो मैं दसना चाहुंदा हां कि पतरस बाहर आ गया है, पैरी जुत्ती पाई है, लक बद्धा है, अपने दुआले चादर लई है, दूत दे पिछे पिछे चलिया है, हनेरा नहीं सी बल्कि दूत दा दूत दे चेहरे दा चानण सी और उस चानण विचों बाहर नूं निकलिया है और लिखिया है अते ओ निकल के उसदे पिछे पिछे तुर पिया और ना जाता पाई ए जो दूत वलों है हो रहा है कि हो रहा है सो सच है सगो ये समझा कि मैं दर्शन वेख रहा हाँ। तद ओ पहले अते दूजे पैरे दे विचों दी निकल के लोहे दे फाटक तीकर आए, जिहड़ा शहर नूं पहुंचाउंदा है शहर विच पहुंचाउंदा है और आप तो आप उन्हां दे लई फाटक जिहड़ा सी बड़ा वड्डा फाटक होवेगा जिहड़ा शहर दे बहुत सारे लोकां नूं अपने पास बुला लवे
और उन्हां दा मनोबल उन्हां दा विश्वास होर वध जावे और वो अपने प्रभु की नजदीकी विच रहन। इस करके वचन कहिंदा है मत्ती 5:11 दे अंदर, धन हो तुसी जा मनुख मेरे कारण तुहानू बोलियां मारनगे अते झूठ मूठ गल्लां तुहाडे उत्ते लाउणगे। आनंद होवो खुशी करो क्यों जो तुहाडा फल स्वर्ग विच बहुत है। साडा फल स्वर्ग विच है, दुनिया दे विच खुदा दे लोकां नूं तक्के मारे जांदे। पर याद रखो प्रभु प्यार करन वाला है, इस करके उन्हें मेरे ते तुहाडे लई भी कोड़ियां दी मार सहनी, उन्हें मेरे ते तुहाडे लई कंडियां दा ताज पवाया, उन्हें मेरे ते तुहाडे लई सलीब चुक के यरूशलेम तो कलवरी वालों बार नू गया, डेरे तो बार दुख चलिया। और याद रखो उच्ची आवाज नाल उसने चिल्ला के जान दे दिती है और लिखा धरती कंपी, पत्थर तिड़क गए अते सुते हुए संतां दियां कबरां खुल गई। प्रभु बहुत बड़ी बरकत दे, अस अपने प्रभु की नजदीकी विच जिंदगी गुजारनी है। समय ऐसा आ रहा है जिदे विच असीं देखते हाँ कि दुनिया का बहुत माड़ा हाल होण वाला है। वो प्रभु लई दुख नहीं चलते, दुनिया दे विच उन्हां दे वखरे दुख ने, दुनिया दे विच उन्हां दी वखरियां मुसीबतां ने, पर कुछ लोग ने जिहड़े प्रभु दे लई अपना दुख चलते, प्रभु दे लई वो दुख चलते ने और मुश्किलां सह जांदे ने। प्रभु बड़ी बरकत दवे। असी फिर वेखते हाँ पतरस नूं ही लै रहे हाँ, और लिखिया तद पतरस सोधी विच आण के कहा कि हुण मैं ठीक जाणिया भाई प्रभु ने अपने दूत घल्या अते मैनू हेरोदेस दे हत्थों अते यहूदी कौम की सारी आशा तो छुड़ा दिता। फिर सोच के जहुना ने मरकुस जो कहौंदा है और लिखा है, फिर सोच के जहुना जो मरकुस भी कहौंदा है ओदी माता मरियम दे घर आया जिथे बहुत लोग इकट्ठे होके प्रार्थना कर रहे सन। मरकुस का बहुत बड़ा घर सी, इहदे दो नाम सन जहुना और मरकुस, और पतरस नूं बहुत प्यार करदा सी और इहदे घर विच बहुत लोग इकट्ठे हो के पतरस वास्ते प्रार्थना कर रहे सन, क्योंकि उन्हां नूं इह सी कि पहला जकूब मारिया गया और हुण इन्हां ने पतरस नूं भी फड़ लिया है। इस करके वो मार्कुस दे घर विच प्रार्थना कर रहे सन। और लिखिया है कि प्रार्थना कर रहे सन जां उन्हें डोड़ी का बूआ खड़काया ता एक टहलन रोते नामे सुन आई अते पतरस दा बोल पछाण के खुशी दे मारे
बूहा नहीं खोलिया सगो अंदर नूं भज गई कि पातरस बूहे दे उत्ते खलोता होया है। खुशी दी लहर ते बहुत दौड़ी, बहुत अच्छा लगा सारी कलीसिया नूं जिन्हां ने उत्ते प्रार्थना कर रहे सी, सबना ने हाथ उठा के क्या प्रभु तू साडे प्रार्थना नूं सुन लिया है। खुदा बड़ी बरकत दे। और लिखा है उन्हें उसनों आख्या तू कमली है, पर ओ वड्डे हाथ नाल बोली भाई ये गल एवें है। तद उन्हें आख्या कि उहदा दूत होना वा। मेरे भाई लोगो, तौबा कीते हुए भाई भैनो, बपतिस्मा ले हुए भाई भैनो, खुदा एक दूत तुहाडे नाल रखदा है। तुसी की करते हो, किस तरह चलते हो, वह तुहानू वेखदा है। तुसी प्रार्थना करते हो, तुसी प्रभु अगे रोंदे हो, वह दूत तुहानू वेखदा है। तुहाडा किन्ना विश्वास है, दूत वेखदा है। और संगत ने कहा रोते नूं क्या रोते, पातरस नहीं उहदा दूत होना वा। और उहदे बड़े हठ नाल कह रही सी ओ पातरस है। और लिखा है पर पातरस बूहा खड़काउंदा रहा, तां उहनां ने बूहा खोल के उहनूं वेख्या अते अचरज रह गए, परंतु उहने उहनां नूं हथ नाल सहनत कीती भाई चुप रहो अते दस्या जो प्रभु ने किस तरह मैनू कैद खाने विचों कढ़िया अते आख्या कि जकूब अते भाइयां नूं इन्हां गल्लां दी खबर दिओ, अते उह बाहर जा के होर थां चला गया। फिर अज जो दुनिया दे विच ते साडे लई कैद खाना, दुनिया में मेरे तुहाडे लई दुश्मनी है, दुनिया में मेरे तुहाडे लई वैर हो सकता है, पर खुदा दे घर विच नहीं। खुदा दे घर दा दूत जिस तरह पातरस नूं ने छडा दिता कि आओ अक्खां नूं बंद करिए, सानू भी साडियां गलतियां तों खुदा छुड़ा दो। और वो काम जिहड़े साडे कोलों होए ने खुदा नूं पसंद नहीं गए, आओ दुआ करिए प्रभु सानू उन्हां तों छुड़ा दवे। जिस तरह पातरस नूं कैद विचों कढ लिया है, इस तरह पापां दी कैद विचों, बुराइयां दी कैद विचों प्रभु छुटकारा दे दवे। और जिस तरह दूत दे मगर पातरस चलिया है, सानू भी यीशु मसीह दे पिछे चलन दे लई कृपा मिल जाए। इस करके अजीजो आओ असी दुआ करिए, हथां नूं बंद करिए, अखां नूं बंद करिए, हथां नूं जोड़ लिए। साडे प्यारे प्रभु यीशु मसीह, असी की दस सकते हैं प्रभु, असी ते तेरा वचन ही दस सकते हैं जो तेरे आत्मा द्वारा लिखिया गया और तेरे लोकां नाल पूरा होया है और पूरा होवेगा, पूरा हो रहा है। खुदावन मेरे भरावां भैणां बजुर्गां बच्चों नूं जिन्हें भी अलाइव सुनते ने, प्रभु तेरी कृपा उन्हां दे नाल होवे, तेरा शुक्र होवे प्रभु। ज्यों ज्यों असी दुनिया की विपता और दुनिया का कष्ट और दुनिया के विच तरह तरह दियां मरियां और भूचाल और सुनामी लहरां और सारा कुछ ज्यों ज्यों असी वेख रहे हां, प्रभु साडे दिलां नूं हलीम कर दे, सानूं नीवियां कर दे, साडे जीवन ते दया कर दे प्रभु।
तेरा धन्नवाद होवे तां जो प्रभु यीशु मसीहा तेरे बच्चे तेरिया बच्चिया साढ़े भैणा ते भरा साढ़े बजुर्ग भरा बजुर्ग भैणा प्रभु सारे बचाए जान प्यारे खुदावन तेरी कृपा सब दे नाल होवे तेरा शुक्र होवे प्रभु यीशु मसीहा बड़ी दया कर दे प्रभु जी बहुत वड्डी कृपा दे दे तेरा शुक्र होवे धन्नवाद जे तू सानू अज और रात जूंदा रखता है जे तू सानू कल का भी दिन देता है प्रभु ते कल फिर तेरी हजूरी विच तेरी कृपा नाल हाजिर होवांगे प्रभु तद तक दे लई साडी मदद कर और साडे जीवन ते दया कर ये दुआ यीशु मसीह के नाम विच मांगदे हां आमीन।